आप सभी का स्वागत है साइंटिफिक बेस्ड होम्योपैथी चैनल पर। तो इस चैनल पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जितनी भी इंफॉर्मेशन इस चैनल पर आपको मिलेगी सारी की सारी रिलायबल और ऑथेंटिक सोर्सेस से ली गई है। कोई भी इंफॉर्मेशन अपने आप से नहीं बनाई हुई है। तो इस चैनल पर जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी उसके ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हो। आज हम बात करेंगे कफ और कोल्ड। तो अगर आपके भी घर में किसी को बहुत लंबे समय से बार बार जुकाम या खांसी हो रहा है, आपने सोचते भी होंगे कि ये मेडिसिन खा रहे हैं पर ये ठीक क्यों नहीं हो रहे, क्योंकि सभी घरों का यही हाल है कि वो मेडिसिन खा रहे हैं खांसी और जुकाम के लिए, चाहे बड़े हैं चाहे बच्चे हैं, वो ठीक नहीं हो रहे। उन्होंने एंटीबायोटिक, होम्योपैथी, आयुर्वेदा सारी ट्राई कर दी पर वो ठीक नहीं हुई। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको पता लग जाएगा वो ठीक क्यों नहीं हो रही है और उसके लिए मेडिसिन कौन सी खाएं। क्योंकि लंबा समय ऐसी ही मेडिसिन खाने से, चाहे एंटीबायोटिक खा लें, चाहे होम्योपैथी खा लें, चाहे आयुर्वेदा खा लें, बहुत ज़्यादा आने वाले समय में साइड इफ़ेक्ट होते हैं। बच्चों के अंदर ये चीज़ें हमने शुरू कर दी। अगर आपके घर में भी कोई बच्चा है जिसको खांसी और जुकाम बार बार आ रहा है, अगर ये वीडियो आज आप नहीं देख पाएंगे तो याद रखिएगा आपको उस बच्चे को आने वाले समय में अस्थमा भी आने की संभावना हो सकती है। तो हम जानते हैं कफ एंड कोल्ड को सारे लोग सिर्फ खांसी और जुकाम को आम बीमारी समझते हैं। ऐसा नहीं है, ये आम बीमारी बाद में जाकर बहुत बड़ी बीमारी बन जाती है। बच्चों के अंदर दिमाग के विकास को भी ये असर पहुंचाती है, उनके मेंटली आईक्यू को, ब्रेन की पावर को, अगर वो पढ़ने वाले हैं, बहुत ज़्यादा कम कर देती है और शारीरिक विकास को भी बहुत ज़्यादा ये बीमारी अफेक्ट करती है। तो ये ठीक क्यों नहीं होती? ये ठीक इसलिए नहीं होती क्योंकि सारे लोग हैं सिर्फ इसी की मेडिसिन लेते हैं, खांसी और जुकाम हो जाए। खांसी और जुकाम खुद कोई बीमारी नहीं है, ये आपको शायद पता ही नहीं होगा। ये एक लक्षण है, इसके पीछे 15 से 20 बीमारियां हैं जिनकी होने से खांसी और जुकाम हो जाता है। तो सभी लोग मेडिसिन खांसी और जुकाम की लेते हैं। तो खांसी और जुकाम जिस बीमारी की वजह से हुआ है उनको कभी पता ही नहीं लगता, इसलिए वो मेडिसिन खाने रह जाते हैं और बच्चों को अस्थमा भी हो जाता है बाद में। तो सबसे पहला जो इसका कारण है वो है नेज़ल पॉलिप। अगर किसी के भी नाक के अंदर मांस या हड्डी बढ़ी हुई है तो आपको पता भी होगा, नेज़ल पॉलिप, नाक के अंदर मांस या हड्डी बढ़ जाए वो एक रेशा छोड़ता रहता है। तो क्या करता है, इससे जो डिस्चार्ज छूटता है वो गले के अंदर जाकर यहाँ पे आ जाता है। तो जैसे ही गले के अंदर वो ज़्यादा इकट्ठा होने लग जाता है तो गला उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो इसकी वजह से बार बार खांसी आती रहती है। अगर किसी को भी नेज़ल पॉलिप हो जाए, नाक के अंदर मांस बढ़ जाए, चाहे वो बड़ा है चाहे वो छोटा है। दूसरा है एडेनॉइड इन्फ्लामेशन। ये एक तरह का टिश्यू होता है जो गले के अंदर मौजूद होता है। ये बच्चों के अंदर बहुत जल्दी बढ़ जाता है। अगर एडेनाइटिस हो जाए, एडेनॉइड जो टिश्यू है गले के अंदर जो फिक्स होता है वो बढ़ जाए, उसकी वजह से भी बार बार खांसी और जुकाम होता रहता है। ईसोफेगस नैरोइंग, जो खाने वाली नली है जिससे हम खाना पेट में लेकर जाती है, वो नली के अंदर कोई ना कोई सोजिश हो जाए, क्योंकि खाने वाली नली के पास में ही जो हमारी सांस वाली नली है वो जुड़ी हुई है। अगर खाने वाली नली के अंदर कोई नैरिंग हो जाए, इन्फेक्शन हो जाए, तो सांस वाली नली में भी इन्फेक्शन हो जाती है, उससे भी बार बार खांसी आने लग जाती है। कोई भी इन्फेक्शन बार बार होती रहे, कईयों की आदत क्या होती है, उनके घर में किसी न किसी को बार बार जुकाम या खांसी होती रहे तो उसका वो इलाज नहीं करवाते, तो उससे जो इन्फेक्शन है घर के बच्चों को होती रहती है। तो बच्चों को मेडिसिन खिलवाते हैं, वो ठीक हो जाता है, फिर उससे हो जाती है दोबारा। तो ऐसे अगर किसी को भी गले की इन्फेक्शन रह रही है या नाक से गले के अंदर रेशा उसके अंदर गिर रहा है, तो उस पर्सन का इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है। तो इन्फेक्शन का अगर घर में बच्चे हैं तो बड़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है, उनको इलाज की ज़्यादा ज़रूरत है। हार्ट है, अगर दिल के किसी के भी बड़ों के अंदर वाल्व की अगर किसी की भी लीकेज हो, हार्ट के वाल्व लीकेज से भी बार बार जुकाम और खांसी होती रहती है, बार बार उसके अंदर खांसी ज़्यादा होती है जुकाम से। अस्थमा है, किसी के अंदर अस्थमा है, वो शुरू हो गया है बच्चों के अंदर, उससे भी जुकाम और खांसी बार बार होती रहती है। ट्रेकिया है, जिससे हम सांस लेते हैं, जो सांस लेने वाली नली है, अगर उसके अंदर कोई भी इन्फेक्शन हो जाती है बार बार, तो सांस वाली नली के अंदर जब इन्फेक्शन हो जाएगी
तब भी उसको बार बार जुकाम और खांसी होता रहेगा उस इन्फेक्शन की वजह से ही। किसी को निमोनिया हुआ था, बहुत पुराना हुआ था, पर वो भूल गया है उसको निमोनिया भी हुआ था। अगर निमोनिया भी 3-4 साल पुराना हो जाता है, उसका ढंग से ट्रीटमेंट नहीं लेते, तो उससे भी 3-4 साल बाद बार बार जुकाम और खांसी होती रहती है। और लास्ट एट लीस्ट है स्पाइन। ये बहुत ही बड़ा काज है जो बड़ों के अंदर मिलता है। इसके अंदर क्या है, जो सर्वाइकल स्पाइन है वो अगर आगे की तरफ चली जाती है, जो गर्दन की मणके हैं, हड्डी हैं, वो आगे की तरफ आ जाती है, गले की तरफ यहाँ पर। तो जैसे ये आगे की तरफ आएगी तो ये खाने वाली जो हमारी नली है और जो सांस लेने वाली नली है उसके लिए ये जगह तंग कर देती है, उन दोनों को आपस में बिल्कुल टाइट कर देती है, आगे रास्ता बंद कर देती है। तो ऐसे ओवर प्रेशर होने की वजह से भी ईसोफेगस पे, खाने वाली नली पे और सांस लेने वाली नली से, उनको भी जिनको ये सर्वाइकल की दिक्कत रहती है, बार बार खांसी होने लग जाती है। जुकाम तो नहीं होने लगता, बार बार खांसी लगती है। पर जैसी खांसी लगती है बार बार, उसके अंदर इन्फेक्शनों के बाद में उसको बार बार जुकाम भी रहने लग जाता है। अगर आप भी सीधा सोच रहे हो जुकाम और खांसी की, घर के अंदर आपके बच्चा है, तो उसका आपने ध्यान रखना है। सीधे मेडिसिन नहीं देनी, चाहे होम्योपैथी की है, चाहे एलोपैथी की है, चाहे आयुर्वेदिक की है। तो आपने इन कारणों का पता करवाना है टेस्ट करवा कर। अब मैं बता दूं, हर एक बीमारी के 3 स्टेप होते हैं ठीक करने के। पहला स्टेप होता है उस बीमारी के होने के कारण क्या हैं। दूसरा स्टेप होता है वो बीमारी क्या खाने पीने से बढ़ती है, क्या खाने पीने से ठीक होती है। तीसरा स्टेप होता है मेडिसिन से भी क्या दवाई दें। अब सभी लोगों की आदत बन गई है, सीधा इसी पे पहुंच जाते हैं, इनको तो वो कभी देखते ही नहीं है। जैसे काज है ये रहे, खांसी और जुकाम होने के ये कारण है, इनके इलाज की ज़रूरत है, सीधा मेडिसिन इसके लिए लेने के लिए ज़रूरत नहीं है। तो इसीलिए बच्चों के अंदर दवाइयाँ जब शुरू हो जाती हैं, होम्योपैथी, एलोपैथी, तो उनको सांस रोग, दमा रोग बड़े होकर बन ही जाता है। क्योंकि होम्योपैथी में भी आजकल यही चल रहा है, मेडिसिन सीधा इनकी खा रहे हैं पेशेंट सारे, जिनके कारण से जो पहला स्टेप है हमारा, बीमारी को कौन बनाता है, क्या कारण है, उसको ठीक करने की ज़रूरत है। तो इसलिए तीसरे स्टेप पे नहीं पहुंचना है, पहले से ही शुरू करना है अगर बीमारी को ठीक करना है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब, जो नीचे रेड बटन है, और पेज को लाइक करके दबाकर ज़रूर कर दें। क्योंकि इस चैनल पर आपको आने वाले समय में और भी बहुत सारी ऐसी ऑथेंटिक रियल इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो मेरे साथ जुड़े रहिए।